सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए सबसे पहले। हे दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम अधिक थक जाते हैं या हमें नींद आ रही होती है तो हमें उबसी यानी जम्हाई आने लगती है। पर क्या आपको इसका रीजन पता है कि हमें जम्हाई क्यों आती है? अगर आपको इसका रीजन नहीं पता है तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि हमें उबासी यानी जम्हाई क्यों आती है। दोस्तों, जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है तो हमें थकान महसूस होने लगता है और हमें उबासी यानी जम्हाई आने लगती है। तो इसी ऑक्सीजन को पूर्ति करने के लिए यानी इसी ऑक्सीजन की भरपाई करने के लिए हम जम्हाई के द्वारा फेफड़ों को पर्याप्त ऑक्सीजन पहुंचाते हैं और हम उबासी के दौरान अधिक मात्रा में ऑक्सीजन अपने अंदर लेते हैं। उस समय हमारे अंदर बहुत ही ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन जाता है जम्हाई लेते वक्त, जिससे हमारे शरीर में जो ऑक्सीजन की कमी होती है उसकी पूर्ति हो जाती है, यानी जो शरीर में ऑक्सीजन की कमी थी वो पूरा हो जाता है। तो दोस्तों, जम्हाई एक ऐसी क्रिया है जो दूसरों को देखने पर भी कभी कभी आ जाती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, उसके बगल में बेल आइकन आएगा उसको भी दबा देना। कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और थैंक यू।